Hello friends, very warm welcome to LK Academy. I hope every one of you is safe and doing well at your home. Welcome again to current affairs lecture. I hope that you have gone through all the previous current affairs lectures. Many of our topics that we have seen online and offline have been asked in multiple examination in past few days. So I'd recommend that you go through all the lectures. आज का जो पहला हमारा लेक्चर है दैट इज रिलेटेड टू यूनेस्कोज इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट. ओके, नाउ वी ऑलरेडी नो कि यूनेस्को जो मॉन्यूमेंट्स है, कल्चरल मॉन्यूमेंट्स है या हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स है अक्रॉस द वर्ल्ड, उनको रिकॉग्निशन देने के लिए या उनको प्रिजर्व करने के लिए फॉर द कंजर्वेशन ऑफ दोज मॉन्यूमेंट्स, फिजिकल मॉन्यूमेंट्स, यूनेस्को इज मेकिंग अ लिस्ट. बट वॉट अबाउट द कल्चर विच इज इंटेंजिबल, जैसे कोई त्योहार हो गया, फोक डांस, फोक सॉन्ग्स, परफॉर्मिंग आर्ट्स हो गया. सो इन 2008 यूनेस्को हैज डिसाइडेड दैट कल्चर इज नॉट ओनली फिजिकल बट इट कैन बी इंटेंजिबल टू, एंड फॉर फ्यूचर जनरेशंस वी नीड टू प्रिजर्व, वी नीड टू कंजर्व दैट काइंड ऑफ कल्चर एज वेल, और उसको नाम दिया गया इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज. So recently, Durga Puja in Kolkata has been inscribed on the UNESCO's representative list of intangible cultural heritage of humanity. It is the first festival in Asia to achieve recognition as UNESCO ICH of humanity. तो देखिए, एशिया का पहला ऐसा त्योहार है जिसको ये recognition दिया गया है. Earlier, UNESCO announced the Harappan city of Dholavira in Gujarat as India's 40th World Heritage Site. So Gujarat mein as of now there are 4 UNESCO World Heritage Site. It is Ahmedabad city, Dholavira, Ran Ki Vav and Champaner. So earlier UNESCO announced the Harappan city of Dholavira in Gujarat as India's 40th World Heritage Site. Kyun diya gaya hai Durga Puja ko? Dekhi, we already know ke from past few years Durga Puja has been celebrated in almost all big cities. जहाँ जहाँ भी बंगाली communities आपको देखने को मिलेगी वहाँ पे Durga Puja celebrate किया जाता है. Even outside India also Durga Puja is celebrated, but in West Bengal and specifically in Kolkata, Durga Puja has its own charm. So Durga Puja is a fun 5-day festival which begins on the 5th night of the 9th day Navratri festival. So Gujarat mein jab Navratri chal rahi hoti hai, similar time pe from the 5th day of the Navratri the Durga Puja celebration has started. So Durga Puja is a 5-day festival which begins on the 5th night of the 9th day Navratri festival and ends on the 10th day, which is Vijayadashmi. During this time, people collectively worship and invoke goddess Durga, who is regarded as the feminine energy of the cosmos, also known as Shakti. So we already know the historical background around this. It is one of the largest cultural carnivals and street art festivals of the country. During this time, intricately designed clay models of the goddess are worshipped and pandals in the pavilions where people get together. Folk music, culinary, craft and performing arts traditions are a part of the celebration. Though originating in West Bengal, which has the largest Bengali community in the country, the festival is celebrated in many other parts of India and also in the world, jahan jahan pe Bengali communities reside karti hai. Significance kya hai Durga Puja ka in West Bengal? So it acknowledges the festival's contribution in sustaining and safeguarding a multitude of traditional arts and crafts, well-being and economic empowerment of communities, and energizing creativity. Earlier this year, the British Council in India had mapped the creative economy of Durga Puja to over 32,000 crore for the year 2019 and added that the festival contributes 2.58% to the West Bengal's GDP on an average. देखिए 2.5% जितना contribution सिर्फ और सिर्फ दुर्गा पूजा celebration देता है in the entire state's economy. Now what is UNESCO's list of intangible cultural heritage? So this coveted list is made up of those intangible heritage elements that help to demonstrate diversity of the cultural heritage and raise awareness about its importance.
According to UNESCO, cultural heritage does not end at monuments and collections of objects. It also includes traditions or living expressions inherited from our ancestors and passed on to our descendants, such as oral tradition, performing arts, social practices, rituals, festival events, knowledge and practices concerning nature and the universe, or the knowledge and skills to produce traditional crafts. The list was established in 2008 when the Convention for Safeguarding of the Intangible Cultural Heritage came into effect. The Ministry of Culture has also launched the draft National List of Intangible Cultural Heritage of India. The National ICH list is an attempt to recognize the diversity of Indian culture embedded in its intangible heritage. This initiative is also part of the Vision 2024 of the Ministry of Culture. India is also a signatory of the 2003 UNESCO Convention, which aims for the safeguarding of the intangible heritage along with traditions and living expression. Okay, so India mein isko kaun handle karta hai? Ministry of Culture handle karta hai. From 2008, the recognition has been started, aur ab tak almost across the world 492 aise events hai, aise festivals hai, ya aise traditional events hai jinko ye recognition diya gaya hai. So currently it has 492 elements, from which India now has 14 intangible cultural heritage elements on the prestigious UNESCO representative list of ICH of humanity. Other than the Durga Puja, there are 13 other traditions in India that has been recognized by UNESCO as intangible cultural heritage, aur wo list aapko aapke screen pe di gayi hai. पहला जो जब से ये लिस्ट स्टार्ट हुआ है, पहले अगर किसी इवेंट को ये रिकॉग्निशन दिया गया इंडिया में, सो दैट इज वैदिक चैंटिंग. ओके, जो वैदिक मंत्रोच्चार जो होते हैं उनको 2008 में ये रिकॉग्निशन दिया गया. देन रामलीला, रामा बेस्ड ऑन दी लाइफ ऑफ राम, तो उसको भी दिया गया. कुटियट्टम, दैट इज अ संस्कृत थिएटर इन 2008 फ्रॉम केरला. रामन, दैट इज घरवाल हिमालयी एरिया का जो ड्रामा एंड रिलीजियस फेस्टिवल है, उसको 2009 में ये रिकॉग्निशन दिया गया. देन मुदियेट्टू, रिचुअल थिएटर एंड डांस ड्रामा ऑफ केरला 2010. कालबेलिया, फोक सॉन्ग्स एंड डांस ऑफ राजस्थान 2010. छऊ डांस 2010. बुद्धिस्ट चांटिंग ऑफ लद्दाख इन 2012 फ्रॉम जम्मू कश्मीर. संकीर्तना फ्रॉम मणिपुर इन 2013. ब्रास और कॉपर के बर्तन बनाने की जो ट्रेडिशन है फ्रॉम पंजाब, उसको 2014 में ये रिकॉग्निशन दिया गया. देन योगा, नवरूज इन 2016 एंड कुंभ मेला इन 2017 एंड अल्टीमेटली द लेटेस्ट एडिशन इज कोलकाता दुर्गा पूजा फेस्टिवल, विच इज द फर्स्ट फेस्टिवल एडिशन अक्रॉस द एशिया. ओके, सो यू नीड टू रिमेंबर दिस लिस्ट एग्जाम में. एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दिस इज एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक. यूनेस्को के बारे में हम क्या जानते हैं? सो यूनेस्को इज द यूनाइटेड नेशंस एजुकेशनल, साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन. दिस इज वन ऑफ द की ऑर्गेनाइजेशंस फ्रॉम द यूनाइटेड नेशंस. इट सीक्स टू बिल्ड पीस थ्रू इंटरनेशनल कोऑपरेशन इन एजुकेशन, साइंसेस एंड द कल्चर. UNESCO's programs contribute to the achievement of the Sustainable Development Goals defined in Agenda 2030, adopted by the UN General Assembly in 2015. It has 193 members and 11 associate members. India joined UNESCO in 1946, so India was one of the founder members of United Nations, as we all know. In 2019, the US and Israel formally quit UNESCO. ओके, जो WHO वगैरह के साथ जो इश्यू चल रहे थे उसकी वजह से ट्रंप के टाइम में फॉर्मली यूएसए ने क्विट कर दिया. देन अगेन दे रीजॉइंड. इट इज हेडक्वार्टर्ड इन पेरिस एंड पेरिस फ्रांस. यूनेस्को IOC, दैट इज इंटर गवर्नमेंटल ओशनोग्राफिक कमीशन, इज लीडिंग अ ग्लोबल एफर्ट टू एस्टैब्लिश ओशन बेस्ड सुनामी वार्निंग सिस्टम इज पार्ट ऑफ एन ओवरऑल मल्टी हैजर्ड डिजास्टर रिडक्शन स्ट्रेटजी. Last year in 2020, UNESCO IOC approved the recognition of two communities of Odisha, that is Venkatraipur and Noliashi, as tsunami ready communities.
और कौन से यूनेस्को के इनिशिएटिव्स हैं? तो वन इज मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम दैट वी हैव ऑलरेडी कवर्ड इन अवर अर्लियर लेक्चर. देन नेक्स्ट इज वर्ल्ड हेरिटेज प्रोग्राम, यूनेस्को ग्लोबल जियो पार्क नेटवर्क एंड यूनेस्को नेटवर्क ऑफ क्रिएटिव सिटीज. राइट, सो क्रिएटिव सिटीज में भी इंडिया के छह सिटीज को रिकॉग्निशन मिल गया है. हैदराबाद है, मुंबई है. सो यू वी हैव ऑलरेडी सीन दैट एज वेल इन द पास्ट. सो होमवर्क फॉर यू इज टू रिवाइज यूनेस्कोज मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम एंड यूनेस्कोज नेटवर्क ऑफ क्रिएटिव सिटीज. ओके, सो दिस इज योर टॉपिक ऑन इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज. नेक्स्ट टॉपिक इज रिलेटेड टू पॉलिटी एंड वो है रिसेंटली द डिमांड हैज बीन रेज्ड फॉर इंक्लूडिंग लद्दाख अंडर द सिक्स्थ शेड्यूल. सो आई एम प्रिटी श्योर कि जब पॉलिटी के लेक्चर में यू हैव ऑलरेडी लर्न अबाउट द सिक्स्थ शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. सो रिसेंटली अ डिमांड हैज बीन रेज्ड इन पार्लियामेंट टू इंक्लूड द यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख इन द सिक्स्थ शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन टू सेफ गार्ड लैंड एम्प्लॉयमेंट एंड कल्चरल आइडेंटिटी ऑफ द लोकल पॉपुलेशन. The Jammu and Kashmir Reorganization Act 2019 was introduced to bifurcate the state into two separate union territories, that is Jammu and Kashmir, which will be with legislation and Ladakh without legislature. सिंपल मीनिंग इसका ये है कि जब जम्मू कश्मीर को दो यूनियन टेरिटरीज में बांटा गया, फर्स्ट इज जम्मू कश्मीर, सेकेंड इज लद्दाख. जम्मू कश्मीर में खुद की लेजिस्लेटिव असेंबली होगी, खुद के चीफ मिनिस्टर होंगे, जब भी इन फ्यूचर वहां पे इलेक्शन होंगे. एज ऑफ नाउ वहां पे इलेक्शन नहीं हुए हैं 2019 से, एंड दैट्स व्हाई लेफ्टिनेंट गवर्नर के थ्रू सेंट्रल गवर्नमेंट इज रूलिंग द स्टेट. एंड इन लद्दाख देर वोंट बी एनी चीफ मिनिस्टर और एनी लेजिस्लेटिव असेंबली. चलिए, तो ये एक बात आपको पता होनी चाहिए, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन विथ लेजिस्लेचर एंड विदाउट लेजिस्लेचर. नाउ क्यों सिक्स्थ स्केड्यूल में इंक्लूड करने की बात उठ रही है लद्दाख को? सो द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द यूटी ऑफ द लद्दाख रीजियन इज नाउ कंप्लीटली इन द हैंड्स ऑफ ब्यूरोक्रेट्स. द गवर्नमेंट नाउ लुक्स इवन मोर डिस्टेंट देन श्रीनगर. ओके, पहले ये कंप्लेन रहा था कि श्रीनगर कल्चरली और जियोग्राफिकली बहुत दूर है लद्दाख से, तो लद्दाख को एक अपना कैपिटल मिलना चाहिए. नाउ दैट द पावर इज इन सेंट्रल गवर्नमेंट, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ब्यूरोक्रेट्स की मदद से वहां पे रूलिंग कर रही है. एंड दैट्स वाई मैनी ऑफ दी डिसीजंस आर बींग डिलेड. सिक्स्थ स्केड्यूल में जब उसको डाला जाएगा, तो सिक्स्थ स्केड्यूल का मतलब ये है कि कुछ रीजियंस को बेस्ड ऑन देयर कल्चर एंड लैंग्वेज प्रिजर्वेशन के परस्पेक्टिव से उनको कुछ एक्स्ट्रा पावर्स दे दिए जाए ताकि वो अपना डिसीजन खुद ले सके टू डेवलप देमसेल्व्स. सो द चेंज द डोमिसाइल पॉलिसी इन जम्मू एंड कश्मीर हैज रेज्ड फियर्स इन द रीजियन अबाउट इट्स ओन लैंड एम्प्लॉयमेंट डेमोग्राफी एंड कल्चरल आइडेंटिटी. द यूनियन टेरिटरी हैज टू हिल काउंसिल्स इन लेह एंड कारगिल बट नीदर इज अंडर द सिक्स्थ स्केड्यूल. अभी भी कोई भी हिल काउंसिल को सिक्स्थ स्केड्यूल में नहीं डाला गया है. देयर पावर्स आर लिमिटेड टू कलेक्शन ऑफ सम लोकल टैक्सेस सच एज पार्किंग फीस एंड अलॉटमेंट एंड यूज ऑफ लैंड वेस्टेड बाई दी सेंटर. नेशनल कमीशन फॉर स्केड्यूल्ड ट्राइब जो है, विच इज स्केड्यूल्ड ट्राइब के राइट्स के लिए जो नेशनल कमीशन बनाया गया है, सो द नेशनल कमीशन फॉर स्केड्यूल्ड ट्राइब्स हैज रिकमेंडेड दैट यूटी ऑफ लद्दाख टू बी इंक्लूडेड इन द सिक्स्थ स्केड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. एनसीएसटी अ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी टू सेफ गार्ड अ सोशियो कल्चरल राइट्स ऑफ स्केड्यूल्ड ट्राइब्स वॉज एंट्रस्टेड विद द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एग्जामिनिंग द स्टेटस ऑफ ट्राइब्स इन लद्दाख बाई द सेंट्रल गवर्नमेंट. इफ इंक्लूडेड लद्दाख विल बी दी ओनली यूटी इन द सिक्स्थ स्केड्यूल. बाकी सारे जो है वो स्टेट से, और मेजोरिटी जो स्टेट से वो नॉर्थ ईस्ट इंडिया की स्टेट से. ऑल्सो बिस्टोविंग सच ए स्टेटस टू लद्दाख वुड रिक्वायर अ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट. सो अगर गवर्नमेंट एनसीएसटी के रिकमेंडेशन को मानती है और अगर गवर्नमेंट ये डिसाइड करती है कि ओके लद्दाख टू बी इंक्लूडेड इन द सिक्स स्केड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, देन पार्लियामेंट में कॉन्स्टिट्यूशन बिल लाना पड़ेगा. और अगर जब पास होता है पार्लियामेंट से एंड अल्टीमेटली जब प्रेसिडेंट उसको अप्रूव करते हैं, देन एंड देन ओनली
लद्दाख विल बी इंक्लूडेड इन द सिक्स्थ शेड्यूल ऑफ द पार्लियामेंट। इस रिकमेंडेशन के पीछे टेक्निकल रीजन क्या है? सो इट इज एस्टिमेटेड दैट मोर देन 90% ऑफ लद्दाख पॉपुलेशन इज ट्राइबल। The primary scheduled tribes in Ladakh are Balti Beda, Bot or Boto, Brokpa, Changpa, Gara, Mon and Purikpa. The Ladakh region has several distinct cultural heritages by communities such as Brokpa, Balti and Changpa, among others, which needs to be preserved and promoted. Prior to the creation of the Union Territory of Ladakh, people in Ladakh region had certain agrarian rights, including right of land, which restricted people from other parts of the country to purchase or acquire land in Ladakh. But now all that special rights has been removed जब से हमने reorganization bill लाया है. Inclusion in the sixth schedule will help in democratic devolution of powers in the region and will also enhance the transfer of funds for speedy development of the region. So government is trying hard, even the local people of the Ladakh also been trying ki wo pehle unki mang thi ki UT ban jaye, ab UT se unko sixth schedule mein dalne ki demand bhi uth rahi hai. Difficulty behind Ladakh's inclusion. So kya kya constitutional challenges isme aa sakte hai if government move ahead with the plan. So Ladakh's inclusion in the sixth schedule would be difficult. Why? Because constitution is very clear on the sixth schedule that sixth schedule is for the northeast. Okay, so northeastern state ke liye hi sixth schedule banaya gaya hai. Wo constitution mein bada clear tarike se likha gaya hai. For tribal areas in the rest of the country, there is a fifth schedule. To baki ke ट्राइबल एरियाज को स्पेशल राइट्स देने के लिए फिफ्थ स्केड्यूल बनाया गया है. नोटेबली नो रीजन आउटसाइड द नॉर्थ ईस्ट हैज बीन एवर इंक्लूडेड इन द सिक्स्थ स्केड्यूल. इनफैक्ट इवन इन मणिपुर विच हैज प्रीडोमिनेंटली ट्राइबल पॉपुलेशन इन सम प्लेसेस द ऑटोनोमस काउंसिल आर नॉट इंक्लूडेड इन द सिक्स्थ स्केड्यूल. नागालैंड अरुणाचल प्रदेश विच आर टोटली ट्राइबल आर ऑल्सो नॉट इंक्लूडेड इन द सिक्स्थ स्केड्यूल येट. However, it remains the prerogative of the government. It can, if it is so decides, bring a bill to amend the constitution for this purpose. So, agar dekhiye parliament decide karti hai ki okay, Ladakh can be included in the sixth schedule, and if parliament passes that bill, to usko koi nahi roka ja sakta. Later, agar kisi ko lagta hai ki ye galat hai, then it can be challenged in the on the judicial forums in the court. Okay. But if government decides and if parliament agrees, then it is possible. What is sixth schedule? So sixth schedule includes article 244. So the sixth schedule under article 244 provides for the formation of autonomous administrative divisions, that is known as ADCs, autonomous district councils, that have some legislative, judicial and administrative autonomy within a state. ओके सो देखिए बेसिकली नॉर्थ ईस्ट में देर आर स्मॉलर ट्राइबल ग्रुप्स जिनके कल्चर अलग है, जिनकी लैंग्वेज अलग है, जिनके रिचुअल्स अलग है. सो व्हेन दीज स्टेट्स और दीज कम्युनिटीज डिसाइडेड टू जॉइन इंडिया, दे हैव आस्क्ड फॉर स्पेशल राइट्स जस्ट टू कंजर्व देयर कल्चर, जस्ट टू कंजर्व देयर लैंग्वेज एंड देयर रिचुअल्स. तो उनको कॉन्स्टिट्यूशन से हटकर सम एक्स्ट्रा प्रिविलेजेस दिए गए हैं ताकि वो अपनी भाषा के ऊपर काम कर सके, अपने कल्चर को बचा सके, और उसके लिए ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बनाने की उनके पास परमिशन दी गई है. ओके दैट हैव सम लेजिस्लेटिव, जुडिशियल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी विद इन अ स्टेट. द सिक्स्थ स्केड्यूल कंटेन्स स्पेशल प्रोविजंस फॉर द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ट्राइबल एरियाज इन द फोर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम. एज ऑफ नाउ ये चार स्टेट ही नॉर्थ ईस्ट के सिक्स्थ स्केड्यूल में इंक्लूडेड है. जैसे कि हमने आगे देखा, नागालैंड इज ऑल्सो नॉट इंक्लूडेड एंड अरुणाचल प्रदेश इज नॉट इंक्लूडेड हियर. सो आसाम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम आर इंक्लूडेड इन सिक्स्थ स्केड्यूल. ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट क्या हो गया? सो द ट्राइबल एरियाज इन दीज फोर स्टेट्स हैव बीन कॉन्स्टिट्यूटेड एज ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट.
The governor is empowered to organize and reorganize the autonomous districts. The acts of parliament or the state legislature do not apply to autonomous district or apply with specified modifications and exceptions. The power of direction in this regard lies either with the president or governor. देखिए तो जम्मू कश्मीर को भी ऐसा स्टेटस मिला हुआ था, राइट, अंडर आर्टिकल 35A. इट्स अ स्पेशल स्टेटस. उसका मतलब क्या है कि पार्लियामेंट जो बिल पास करती थी, जो लॉ बनाती थी, वो डायरेक्टली जम्मू कश्मीर में अप्लाई नहीं होता था. इट इज मॉडिफाइड करके उसको जम्मू कश्मीर में अप्लाई किया जाता था बेस्ड ऑन दी लोकल नीड्स. डिस्ट्रिक्ट काउंसिल क्या है? सो ईच ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट हैज अ डिस्ट्रिक्ट काउंसिल कंसिस्टिंग ऑफ 30 मेंबर्स, ऑफ हुम 4 आर नॉमिनेटेड बाय द गवर्नर एंड द रिमेनिंग 26 आर इलेक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ द एडल्ट फ्रेंचाइजी. द इलेक्टेड मेंबर्स होल्ड ऑफिस फॉर अ टर्म ऑफ 5 ईयर्स अनलेस द काउंसिल इज डिसॉल्वड अर्लियर ड्यू टू एक्स वाई जेड रीजन, एंड नॉमिनेटेड मेंबर्स होल्ड ऑफिस ड्यूरिंग द प्लेजर ऑफ द गवर्नर. तो नॉमिनेटेड मेंबर्स जब तक गवर्नर चाहेंगे तब तक वहां पे बने रहेंगे. ईच ऑटोनोमस रीजन ऑल्सो हैज अ सेपरेट रीजियोनल काउंसिल, ओके, ताकि वो लोकल बिजनेस जो है उसको एड्रेस कर सके. पावर्स क्या है काउंसिल्स के? सो द डिस्ट्रिक्ट एंड रीजनल काउंसिल एडमिनिस्टर द एरियाज अंडर देयर ज्यूरिडिक्शन. दे कैन मेक लॉज ऑन सर्टेन स्पेसिफाइड मैटर्स लाइक लैंड, फॉरेस्ट, कैनल वाटर, शिफ्टिंग कल्टिवेशन, विलेज एडमिनिस्ट्रेशन, द इनहेरिटेंस ऑफ प्रॉपर्टी, मैरिज एंड डिवोर्स, सोशल कस्टम्स एंड सो ऑन. बट ऑल सच लॉज रिक्वायर द एसेंट ऑफ द गवर्नर, ओके. सो बेसिकली अल्टीमेट जो अप्रूवल है वो गवर्नर को देना है. दे कैन कॉन्स्टिट्यूट विलेज काउंसिल्स और कोर्ट्स फॉर ट्रायल ऑफ सूट्स एंड केसेस बिटवीन द ट्राइब्स. दे हियर अपील्स फ्रॉम देम. The jurisdiction of the High Court over these suits and cases is specified by the governor. The district council can establish, construct or manage primary schools, dispensaries, markets, ferries, fisheries, roads and so on in the district. They are empowered to assess and collect land revenue and to impose certain specified टैक्सेस, ओके. उनके विकास के लिए अगर उनको लगता है कि देर आर सर्टेन रूल्स टू बी मेड, तो वो उनको वो पावर्स दिए गए हैं अकॉर्डिंग टू सिक्स्थ स्केड्यूल आर्टिकल 244 दैट दे कैन क्रिएट सच रूल्स आफ्टर द असेंट ऑफ द गवर्नर. सो दिस इज योर टॉपिक ऑन द सिक्स्थ स्केड्यूल एंड डिमांड ऑन इंक्लूजन ऑफ लद्दाख इन द सिक्स्थ स्केड्यूल. अवर नेक्स्ट टॉपिक इज very important topic from exam point of view. So recently hamara winter session end hua parliament ka, uske pehle government has tried to bring up a bill jisme ye kaha gaya hai ki ladkiyon ke liye shaadi ki jo umr hai usko 18 saal se badha kar 21 saal kar diya jaye same as boys. Iske upar kafi achhi discussion hui, but ye bill opposition ki demand ये थी कि उसको स्टैंडिंग कमेटी में भेजा जाए. सो एवरी अपोजिशन पार्टी इज लाइक ओके द बिल इज गुड, बट देर आर सम टेक्निकल थिंग्स दैट नीड्स टू बी एड्रेस्ड बिफोर मेकिंग इट अ लॉ, ओके. सो रेजिंग लीगल एज ऑफ मैरिज फॉर वुमन इज अवर नेक्स्ट टॉपिक. रिसेंटली द यूनियन कैबिनेट क्लियर्ड अ प्रपोजल to bring uniformity in the marriageable age of man and woman. As of now, at the moment, लड़कों के लिए शादी की मिनिमम एज इज 21, लड़कियों के लिए दैट एज इज 18. सो देर इज अ डिस्पैरिटी इन दिस. गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू ब्रिंग यूनिफॉर्मिटी इन दिस कि भाई दोनों के लिए वो 21 साल होनी चाहिए. बाय अमेंडिंग द प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड मैरिज एक्ट 2006 एंड अदर पर्सनल लॉज, द लीगल एज ऑफ मैरिज ऑफ वुमन विल बी रेज्ड फ्रॉम 18 टू 21 ईयर्स. The decision is based on the recommendation of a 4-member task force led by former Samata Party chief Jaya Jetli. Okay, तो किसने recommend किया है? एक committee थी जिन्होंने ये recommendation दिया है. Legal framework में क्या-क्या change करना पड़ेगा and what is the background of this? So in India, the minimum age of marriage was prescribed in the first time by the law known as the Sarda Act 1929.
It was later renamed as the Child Marriage Restraint Act, CMRA 1929. In 1978, the law was amended to raise the minimum age of marriage to 18 years for girls and 21 years for boys. और देखिए तब से पिछले 30-40 सालों से we are following the same. The position remains the same even in the new law called the Prohibition of Child Marriages Act 2006, which replaced the CMRA 1929. तो हमने लॉ को रिप्लेस कर दिया, बट द टेक्निकलिटीज आर प्रिटी मच द सेम. मैरिज मिनिमम एज फॉर डिफरेंट रिलीजियन. सो फॉर हिंदूज द हिंदू मैरिज एक्ट 1955 सेट्स 18 ईयर्स एज द मिनिमम एज फॉर द ब्राइड एंड 21 ईयर्स एज द मिनिमम एज फॉर द ग्रूम. इन इस्लाम द मैरिज ऑफ अ माइनर who has attained puberty is considered valid. The Special Marriage Act 1954 and the Prohibition of Child Marriage Act 2006 also prescribed 18 and 21 years as the minimum age of consent for marriage for women and men respectively. For the new age of marriage to be implemented, these laws are expected to be amended. के तो यहाँ पे अमेंडमेंट करना पड़ेगा अगर गवर्नमेंट इसको चेंज करना चाहती है. तो फायदे क्या होंगे अगर महिलाओं की या लड़कियों की एज को 18 से 21 कर दिया गया? तो वुमेन एंड चाइल्ड वेलफेयर में फायदा होगा. सो द पॉवर्टी ऑफ द मदर प्लेज द लार्जेस्ट रोल ऑफ ऑल बाय फार बोथ इन रिलेशन टू हर अंडर नरिशमेंट एंड दैट ऑफ हर चाइल्ड. राइट. सो हमारे यहाँ क्या होता है, जैसे ही लड़की 18 साल की होती है उसकी पढ़ाई के ऊपर ध्यान ना देते हुए पेरेंट्स को एक जल्दी रहती है कि किस तरह से लड़की की शादी करवा दी जाए. तो माल नरिशमेंट का जो इश्यू है वो हमारे यहाँ बहुत बड़ा इश्यू है, उसमें फायदा मिलेगा. एन अर्ली एज ऑफ मैरिज एंड कॉन्सिक्वेंट अर्ली प्रेगनेंसीज ऑल्सो हैव इम्पैक्ट्स ऑन न्यूट्रिशनल लेवल्स ऑफ मदर्स एंड देयर चिल्ड्रन एंड देयर ओवरऑल हेल्थ एंड मेंटल वेलबींग. Women's empowerment and gender parity. So the mother's age at childbearing affects educational level, living conditions, health conditions, decision-making power of women, tackling child marriage. So India is a home to the largest number of underage marriages in the world. The law will help to curb the menace of child marriage. तो इससे एक legal framework ready होगा कि जो लोग अब 18 साल से 21 साल से नीचे अगर शादी कर देते हैं तो उनके खिलाफ स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट कैन टेक द एक्शन अंडर दिस पर्टिकुलर लॉ. कॉन्स क्या होंगे इसमें? सो डिफिकल्टी इन फाइटिंग द चाइल्ड मैरिज. सो द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द चाइल्ड मैरिज लॉ इज डिफिकल्ट. देखिए 18 साल वाला जो लॉ है वो भी पिछले काफी सालों से इन प्लेस है, बट आज भी आप बार बार न्यूज में पढ़ोगे कि राजस्थान में कहीं चाइल्ड मैरिज करवा दी गई 12 साल की लड़की की, मध्य प्रदेश में कहीं पे 9 साल की लड़की के चाइल्ड मैरिज करवा दिए गए. सो 18 साल के लिए भी अवर सोसाइटी इज नॉट रेडी. लोगों को 18 साल भी बहुत ज्यादा लग रहा था, नाउ गवर्नमेंट इज पुशिंग दैट एज टू 21. सो अवर सोसाइटी इज नॉट मेंटली रेडी. मेजर पार्ट ये मान चुका है, बट स्टिल देर आर सम रीजन्स जहां पे ये चाइल्ड मैरिज प्रैक्टिस किए जाते हैं, इट्स इन देयर कल्चर. ओके. सो ऐसे कम्युनिटीज को एड्रेस करना इज वेरी नेसेसरी. हाउ टू कम्युनिकेट टू देम प्रोज एंड कॉन्स, उसका कोई प्लान अभी गवर्नमेंट के पास नहीं है. सो द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द चाइल्ड मैरिज लॉ इज वेरी डिफिकल्ट. द एविडेंस सजेस्ट that when the law is used, it is mostly to penalize young adults for self-arranged marriages. The law is to prevent child marriages does not work very well. While child marriage has declined, it has been marginal. So from 27% in 2015-16 to 23% in 2019-20, according to National Family Health Survey. 70% of early marriages take place in deprived communities such as scheduled caste and scheduled tribes. तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि जो पढ़ी लिखी communities है या तो जो cities में रहती जो communities है वहाँ पे ये practices कम देखने को मिलती है, पर जो deprived class है,
रिमोट एरियाज में जो लोग रह रहे हैं, दोज कम्युनिटीज आर मोर टेंड टू परफॉर्म चाइल्ड मैरिजेस. सो 70% ऑफ अर्ली मैरिजेस टेक प्लेस इन डिप्राइव्ड कम्युनिटीज सच एज स्केड्यूल्ड कास्ट एंड स्केड्यूल्ड ट्राइब्स, एंड द लॉ विल सिंपली पुश दिस मैरिजेस अंडरग्राउंड इंस्टेड ऑफ प्रिवेंटिंग देम. क्रिमिनलाइजेशन ऑफ अ लार्ज नंबर ऑफ मैरिजेस, सो द चेंज विल लीव द वास्ट मेजोरिटी ऑफ इंडियन वुमेन हु मैरी बिफोर दे आर 21 विदाउट द लीगल प्रोटेक्शन that the institution of marriage otherwise provides and make their family criminalizable. Lack of education is bigger problem. So according to the State of the World Report 2020 by UNFPA, in India 51% of the young women with no education and 47% of those with only a primary education had married by age 18. All right, sometime पेरेंट्स का प्रेशर होगा, सोसाइटी के प्रेशर की वजह से दे हैड टू मैरी अर्ली, राइट. अब यहाँ पे हमेशा ये जरूरी नहीं होगा कि लड़की का कंसेंट होगा शादी के लिए, बट स्टिल जबरदस्ती उसकी शादी करवा दी जाएगी. फर्दर अ स्टडी बाय द इंटरनेशनल सेंटर फॉर रिसर्च ऑन वुमन हैज फाउंड दैट गर्ल्स आउट ऑफ स्कूल्स आर 3.4 टाइम्स मोर लाइकली टू बी मैरिड और हैव देयर मैरिज ऑलरेडी फिक्स्ड देन गर्ल्स हु आर स्टिल इन स्कूल, राइट. सो सी, दिस इज द इम्पैक्ट ऑफ एजुकेशन. कि अगर हमें कंट्री को एम्पावर करना है, सो यू नीड टू मेक अ वुमन, अ गर्ल चाइल्ड एम्पावर्ड, एंड अल्टीमेटली यू विल क्रिएट एन एम्पावर्ड नेशन. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट. ये बिल अभी पास नहीं हुआ है, पार्लियामेंट इज स्टिल इन डिस्कशन, और अलग अलग कमिटीज, अलग अलग स्टेक होल्डर्स को इसमें इंक्लूड किया जाएगा, एंड आफ्टर दैट द लॉ विल बी एस्टैब्लिश्ड. नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो इंटरनेशनल रिलेशन के साथ आप रिलेट कर सकते हो, एंड दैट इज दैट इंडियन प्राइम मिनिस्टर गेट्स भूटान्स हाइएस्ट सिविलियन अवार्ड. रिसेंटली द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया हैज बीन कॉन्फर्ड बाई भूटान्स हाइएस्ट सिविलियन अवार्ड, और उस अवार्ड का नाम है ऑर्डर ऑफ द ड्रुक ग्यालपो, ऑल्सो नोन एज द नागडाक पेलजी खोरलो. क्या है ये अवार्ड और क्यों दिया गया है? सो द अनाउंसमेंट ऑफ द अवार्ड कोइंसाइडेड विद द ओकेजन ऑफ द 114th नेशनल डे ऑफ द भूटान. दिस इज द हाइएस्ट डेकोरेशन ऑफ भूटान एंड इज अवार्डेड इन रिकग्निशन ऑफ अ लाइफ टाइम ऑफ सर्विस टू द पीपल एंड किंगडम ऑफ भूटान. Order of the Dragon King was founded on the 7th November 2008 to reward those who devoted a lifetime of service to the nation and people of Bhutan. The honors exist in two categories, that is, Order of the Dragon King is the pinnacle of the honor system in Bhutan and also takes precedence over all orders, medals and decorations. Hamare Prime Minister ko jo aur इंटरनेशनल और कंट्रीज के जो अवार्ड्स मिले हैं, वेदर इट्स हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड और पीस अवार्ड, सो उनकी लिस्ट आपको आपके स्क्रीन पे दी गई है. आई वुड रिकमेंड कि आप सारे अवार्ड्स एक बार एटलीस्ट पढ़ लीजिए, ताकि इन केस अगर एग्जाम में पूछा जाता है यू शुड बी अवेयर. ओके, सो पहला है सऊदी अरेबिया से मिला हुआ, जो 2016 में मिला था, एंड दैट इज नोन एज ऑर्डर ऑफ द अब्दुल अजीज अल सऊद, द हाइएस्ट ऑनर ऑफ सऊदी अरेबिया अवार्डेड टू नॉन मुस्लिम डिग्निटरीज. स्टेट ऑर्डर ऑफ गाजी आमिर अमानुल्ला खान 2016 फ्रॉम अफगानिस्तान. ग्रैंड कॉलर ऑफ द स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन अवार्ड 2018, पैलेस्टाइन का हाइएस्ट सिविलियन अवार्ड है जो फॉरेन डिग्निटरीज को दिया जाता है. Order of Zayed Award 2019, so the highest civilian honor of the United Arab Emirates. Order of Saint Andrew Award, the highest civilian honor from Russia, दिया गया है. Order of the Distinguished Rule of Nishan Izzuddin 2019, the highest honor of the Maldives awarded to foreign dignitaries. और बहरीन का टॉप ऑर्डर, दैट इज किंग हमाद ऑर्डर ऑफ द रेनेसों, जो कि 2019 में दिया गया. उसके बाद 2018 में यूएस मिलिट्री का अवार्ड दिया गया, 2018 में सियोल पीस प्राइज दिया गया, 2018 में चैंपियंस ऑफ द अर्थ अवार्ड दिया गया, विच इज़ द हाईएस्ट एनवायरमेंटल ऑनर. ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड दिया गया 2019 में, स्वच्छ भारत मुहिम चलाने के लिए.
बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन की तरफ से, एंड देन रिसेंटली ग्लोबल एनर्जी एंड एनवायरमेंटल लीडरशिप अवार्ड 2021 दिया गया, जो इंडिया ने रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में जो काम किया है उसके चलते. सो दीज आर सम ऑफ द अवार्ड्स दैट आवर प्राइम मिनिस्टर हैज रिसीव्ड. नेक्स्ट टॉपिक इज अवर विंटर सेशन 2021. सो इस बार का जो विंटर सेशन था इट वॉज प्रेटी मच इम्पॉर्टेंट विंटर सेशन. वाई? बिकॉज देर आर मल्टीपल इम्पॉर्टेंट बिल्स जो कि पास किए गए, जैसे फार्म लॉ को रिपील किया गया, सरोगसी बिल लाया गया, चाइल्ड मैरिज की हमने बात की अभी कुछ देर पहले, तो उसके बारे में डिस्कशन हुआ. सो मल्टीपल इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैज बिन डिस्कस्ड इन द विंटर सेशन ऑफ द पार्लियामेंट इन 2021. So recently the winter session of parliament has been adjourned sine die. देखिए sine die adjournment का मतलब क्या है कि next bar house कब मिल रहा है, the date is not yet decided. So this is on the last day of any sitting or any session, house has been adjourned sine die. Dismissed sine die. Okay. So recently the winter session of the parliament has been adjourned sine die, terminating a sitting of parliament without naming a day for reassembly. The session witnessed passing of some of the important legislations. Termination of sitting of parliament. So the sitting of the parliament in both the house can be terminated only by adjournment, adjournment sine die, प्रोरोगेशन एंड डिसोल्यूशन. तो राज्यसभा का डिसोल्यूशन कभी नहीं होगा, बट लोकसभा में जब आखिरी दिन होगा, जब आप चुनाव में जा रहे हो, राइट, तो उसका आखिरी दिन इज योर डिसोल्यूशन. एडजॉर्नमेंट क्या है? सो एन एडजॉर्नमेंट रिजल्ट्स इन द सस्पेंशन ऑफ वर्क इन अ सिटिंग फॉर अ स्पेसिफाइड टाइम विच मे बी आवर्स, डेज और वीक्स. तो आपने देखा होगा कि लोकसभा राज्यसभा में जब हल्ला गुल्ला होता है तो एक घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, या कुछ दिनों के लिए लोकसभा राज्यसभा को स्थगित कर दिया जाता है, एडजॉर्न कर दिया जाता है चेयर की तरफ से. इसके जो राइट्स होंगे वो चेयर के पास होंगे, स्पीकर इन द केस ऑफ लोकसभा एंड चेयरमैन इन केस ऑफ राज्यसभा or the person sitting on the chair on behalf of these dignitaries. In this case, the time of reassembly is specified as an adjournment only terminates a sitting and not a session of the house. The power of adjournment lies with the presiding officer in the house. So, jo bhi insaan ko chair pe bithaya gaya hoga, uske paas ye power hoga. Adjournment sine die ka kya matlab hai? So, adjournment sine die means terminating a sitting of a parliament for an indefinite period. That is, when the house is adjourned without naming a day for reassembly, it is called adjournment sine die. Matlab next kab milna hai? ये डिसाइड किए बिना, ये पब्लिश किए बिना जब पार्लियामेंट के सिटिंग को या पार्लियामेंट के सेशन को खत्म किया जाता है, तब उसको बोला जाएगा adjournment sine die. The power of adjournment sine die lies with the presiding officer again of the house. However, the presiding officer of a house can call a sitting of the house before the date or time which it has been adjourned or at any time after the house has been adjourned sine die. Prorogation ka matlab kya hai? So the term prorogation means the termination of a session of the house by an order made by the president under Article 85(2)(a) of the Constitution. The prorogation terminates both the sitting and session of the House and usually done with a few days after the House is adjourned sine die by the presiding officer. The President issues a notification for the prorogation of the session. However, the President can also prorogue the House while in session. It must be noted that all pending notices except those for introducing bills lapse. The period between the prorogation of a house and its reassembly in a new session is called recess. Or dissolution ka matlab kya hai? Ki us pure house ko dissolve kar diya gaya hai, ab naya house ban ke aayega. Whenever a dissolution happens, it ends the very life of the existing house and a new house is constituted after the general election. Ye sirf Lok Sabha ke liye applicable hai, not in Rajya Sabha. Why? Because Rajya Sabha is a continuous house. However, only Lok Sabha is subjected to dissolution, as the Rajya Sabha, being a permanent house, is not subjected to
डिसॉल्यूशन। कौन से बिल पास किए गए इस बार पार्लियामेंट के विंटर सेशन में? सो द फार्म लॉज रिपील बिल 2021। सो इन व्यू ऑफ प्रोटेस्ट बाय द फार्मर्स द बिल वाज इंट्रोड्यूस्ड एंड पास्ड टू रिपील द थ्री फार्म लॉज, नेमली फार्मर्स एम्पावरमेंट एंड प्रोटेक्शन अग्रीमेंट, ऑन प्राइस अश्योरेंस एंड फार्म सर्विसेज एक्ट 2020, फार्मर्स प्रोड्यूस ट्रेड एंड कॉमर्स प्रमोशन एंड फैसिलिटेशन एक्ट 2020, एसेंशियल कॉमोडिटीज अमेंडमेंट एक्ट 2020। सो देखिए, हमने बिल को कैसे वापस लिया जाता है या बिल को कैसे रद्द किया जाता है, इसके बारे इसका जो प्रोसेस था हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन अवर प्रीवियस लेक्चर्स। तो एक ही बिल के द्वारा, एक ही रिपील बिल के द्वारा इन तीनों फार्मर बिल्स को वापस ले लिया गया है। नेक्स्ट वन इज डैम सेफ्टी बिल, जो एजिंग डैम्स है उनके मेंटेनेंस के लिए जो बिल लाया गया है। सो इट प्रोवाइड्स फॉर सर्वेलेंस, इंस्पेक्शन, ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस ऑफ द स्पेसिफाइड डैम फॉर प्रिवेंशन ऑफ डैम फेलियर रिलेटेड डिजास्टर्स। इट ऑल्सो सीक्स टू प्रोवाइड फॉर इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म्स टू एंश्योर देयर सेफ फंक्शनिंग एंड फॉर मैटर्स कनेक्टेड देयर विद और इंसिडेंटल देयर टू। Then next is the Assisted Reproductive Technology Regulations Bill 2021. So it provides for regulation and supervision of the Assisted Reproductive Technology, that is ART clinics and the Assisted Reproductive Technology banks, prevention of misuse, safe and ethical practice of Assisted Reproductive Technology services. It also envisaged establishment of the National Board, the State Board and the National Registry. सरोगेसी रेगुलेशन बिल लाया गया। सो इट प्रोवाइड्स फॉर रेगुलेशन ऑफ सरोगेसी सर्विसेज इन द कंट्री। इट ऑल्सो प्रोहिबिट्स द पोटेंशियल एक्सप्लॉयटेशन ऑफ सरोगेट मदर्स एंड टू प्रोटेक्ट द राइट्स ऑफ द चिल्ड्रन बॉर्न थ्रू सरोगेसी। तो सरोगेसी एंड द एआरटी बिल काइंड ऑफ ओवरलैप ईच अदर एंड दैट ऑल्सो वी हैव डिस्कस्ड इन आवर प्रीवियस लेक्चर। The National Institute of Pharmaceutical Education and Research Amendment Bill, so it provides the clarity that the institutes established as well as any other similar institute to be established under the National Institute of Pharmaceutical Education and Research Act shall be institutes under the national importance. It also established a central body to be called the Council to ensure coordinated development of pharmaceutical education and research and maintenance of standards, etc. The High Court and Supreme Court judges. Salaries and Conditions Services Amendment Bill 2021. So it seeks to bring clarity on when Supreme Court and High Court judges are entitled to an additional quantum of pension or family pension on attaining a certain age. The next is important one is Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Amendment Bill. The bill would replace an ordinance promulgated earlier this year to correct the drafting error in a section 27A of the Act. So these are some of the important bills jo pass kiye gaye and these bills are now an act. Exam point of view say all these bills are important. जिसको डिटेल में जानने की जरूरत थी वी हैव ऑलरेडी कवर्ड इन अवर अर्लियर लेक्चर्स। सो दिस इज ऑल अबाउट द विंटर सेशन ऑफ द पार्लियामेंट। द होमवर्क फॉर यू गाइस इज दैट यू नीड टू नो दैट हाउ मेनी सेशंस आर देयर इन अ पार्लियामेंट ओवर द पीरियड ऑफ अ ईयर, जैसे कि बजट सेशन हो गया, मानसून सेशन हो गया। सो वॉट आर द स्पेसिफिकेशंस फॉर ईच सच काइंड ऑफ session, you need to know that and add your notes to this topic. Next jo topic hai, that is the Delhi Special Police Establishment Bill 2021. So it provides for extension of tenure of director of the Central Bureau of Investigation by up to 1 year at a time in public interest till the completion of 5 years in total including the period mentioned in the initial appointment. तो देखिए, GPSC class 1-2 के exam में recently ये सवाल पूछा जा चुका है। Central Vigilance Commission Amendment Bill 2021, so it provides for extension of tenure of director of the Directorate of Enforcement, that is ED director, by up to 1 year at a time in public interest
till the completion of 5 years in total, including the period mentioned in the initial appointment. Election Laws Amendment Bill, so it provides linking of electoral roll data with the Aadhaar card ecosystem to curb the menace of multiple enrollment of the same person in different places. Okay, so itne bills important pass kiye gaye. So I hope you have understood all the topics that we have discussed. In case of any doubt, please do let us know. Till that time, stay home, stay safe, stay happy. Thank you.